तो गाइस, मैं हूं प्रथमेश। स्वागत है आपका हमारे एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, हमने एक वीडियो देखी थी जिसमें एक ब्लेड की मदद से एक बंदा अपनी जो बाइक है उसकी आवाज़ बदल देता है और उस बाइक की आवाज़ बिल्कुल भी बुलेट जैसी आती है एक ब्लेड की मदद से। तो वो क्या करता है, इस ब्लेड को एक टेप की मदद से यहाँ पे साइकिल तक के ऊपर चिपका देता है और उसके बाद बदलता है अपने बाइक का आवाज़। तो यही हम करके देखने वाले हैं, सच में इस ब्लेड की मदद से बाइक की आवाज़ चेंज होती है या फिर नहीं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको इस बाइक की जो नॉर्मल आवाज़ है वो एक बार शुरू करके सुना के दिखाऊंगा। तो गाइस, आप देख सकते हो, पास से दिखाओ एक बार। इस बाइक की जो पहले आवाज़ है वो आप देखिए कैसी है। तो देखिए गाइस, उस वीडियो में हमने देखा था ये जो ब्लेड है ये हमें कुछ इस तरीके से लगानी है और इसके ऊपर एक टेप लगा देना है। तो कुछ इस तरीके से हम इस ब्लेड को लगाएंगे और फिर स्टार्ट करके देखते हैं क्या सच में आवाज़ बुलेट जैसी आती है या फिर नहीं। तो गाइस देखिए, हमने इस ब्लेड को कुछ इस तरीके से बाइक के साथ चिपका दिया है और अब हम अपनी बाइक को स्टार्ट करके देखेंगे कि आवाज़ आती है सच में बुलेट जैसी। तो गाइस, हमारा जो सेटअप है वो पूरा हो चुका है और अब हम बाइक को स्टार्ट करके देखते हैं क्या सच में आवाज़ बुलेट जैसी आती है या फिर ये फेक है। तो गाइस देखिए, ये जो हमारा एक्सपेरिमेंट था वो उतनी अच्छी तरीके से काम नहीं करा और ये जो ब्लेड है उसकी मदद से उतनी एग्जैक्ट आवाज़ नहीं आती। आपको अगर सच में बुलेट जैसी या फिर केटीएम बाइक जैसी आवाज़ अपने बाइक से निकालनी है तो हमारे चैनल पर एक वीडियो है, तो उस वीडियो को एक बार देख लीजिए। उसमें हमने प्रॉपर तरीके से इस बाइक से बुलेट्स जैसी आवाज़ को निकाला है, तो उस वीडियो को एक बार देख लीजिए। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल दूंगा। तो ये अच्छी तरीके से वर्क नहीं करा। आपको ऐसे ही और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो के लिए लाइक का बटन दबा देना है ताकि हमें और मोटिवेशन मिलता रहे और ऐसे ही और वीडियोस हम आपके लिए लाते रहें। तो हम मिलते हैं किसी और नए वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।